एक बच्चा पूछ रहा है कि सर कोल्ड ड्रिफ्ट जो है वो तो अप्रूव ड्रग रही होगी, तो उससे इतनी ज्यादा कैजुअलिटीज क्यों हुई हैं? देखो बेटा, इसी को बोलते हैं पॉलिसी पैरालिसिस। इंडिया में ड्रग रेगुलेशन जो है वो दो बॉडीज के पार्ट डिवाइडेड है। सीडीएससीओ जो है वो ड्रग को अप्रूव करता है, वो ड्रग देखता है जिसमें कौन कौन सी केमिकल्स मिली हुई हैं और उसके क्लिनिकल ट्रायल के बाद उसको मार्केट में इंप्लीमेंट करवा देता है। लेकिन उस ड्रग को बनाने के लिए जो मैन्युफैक्चरिंग फैसिलिटी है वो स्टेट गवर्नमेंट स्टेट ड्रग कंट्रोलर ऑर्गेनाइजेशन प्रदान करती है। सीडीएससीओ जो है टाइम टाइम पे गाइडलाइन जारी करता है और स्टेट ड्रग कंट्रोलर ऑर्गेनाइजेशन का काम होता है कि उस गाइडलाइंस को इंप्लीमेंट करे अपने अपने मैन्युफैक्चरिंग फैसिलिटी में। कुछ ऐसा ही केस कोल्ड ड्रिफ्ट वाले केस में हुआ। मान लो कि सीडीएससीओ को कोई कफ सिरप का बैच जो है कंटेमिनेटेड मिला, जो कि कोल्ड ड्रिफ्ट में मिला। अब सीडीएससीओ ने गाइडलाइंस जारी की कि सारे स्टेट ड्रग कंट्रोलर ऑर्गेनाइजेशन जो है वो अपने अपने मैन्युफैक्चरिंग फैसिलिटी से और मार्केट में जो भी कफ सिरप मार्केट में चले गए हैं उनको वापस ले लें। बट यहाँ पे आता है पॉलिसी पैरालिसिस। कहीं पे किसी पार्टी की सरकार है, कहीं पे किसी पार्टी की सरकार है। कोल्ड ड्रिफ्ट वाले केस का एग्जांपल ले, सीडीएससीओ ने गाइडलाइन जारी की होगी, तमिलनाडु में जो नॉन बीजेपी गवर्नमेंट है क्या उसने उसको इतना सीरियसली लिया? ये एक जांच का विषय है जो हमें बाद में मालूम चलेगा। बट फिलहाल जो 16 बच्चे हमारे बीच नहीं है जो अपने माँ बाप के साथ हंसते खिलते थे, वो उनकी जान का जिम्मेदार कौन होगा? आपकी इस पे क्या राय है? कमेंट बॉक्स में बताइए।